म्याऊथ के बारे में एक ऐसा अमेजिंग फैक्ट्स जो आपने इससे पहले कभी नहीं सुना होगा। ना मैं टीम रॉकेट वाले म्याऊथ की नहीं, बल्कि कांटो में जितने भी म्याऊथ हैं उन सब की बात कर रहा हूँ। सो वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। हाँ, तो फैक्ट ये है कि जो म्याऊथ है ना, उसे एक से ज़्यादा रीजनल फॉर्म्स मिले हैं। यानी कि जैसे जन 7 में अलोलन फॉर्म्स को इंट्रोड्यूस कराया जा रहा था, तो उसे भी एक अलोलन फॉर्म मिल गया था। एंड जन 8 में भी गैलेरियन फॉर्म्स इंट्रोड्यूस कराए जा रहे थे, तो उसे भी एक फॉर्म मिल गया था। और तो और म्याऊथ के सिवा और किसी पोकेमोन को 2 रीजनल फॉर्म्स नहीं मिले हैं। एंड यहाँ तक कि म्याऊथ जो है जाइगांटामैक्स भी हो सकता है।